अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। ये आपने हर फर्ज नमाज के बाद आपने पढ़ना है। आप अपना वजीफा याद बनाए, हर नमाज फर्ज के बाद आप पढ़े। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपकी नुसरत फरमाएगा, हर उस काम में मदद फरमाएगा कि जिसमें आप गिर चुके होंगे या कोई रास्ता सुझाई ना दे, दिखलाई ना दे कि जिससे आप निकल सके, तो उस वक्त आपको अल्लाह मदद फरमाएगा और उस परेशानी, तकलीफ, गम, रंज, तंग दस्ती से निकालेगा। इसको वजीफा याद बनाएं। इंशाअल्लाह ताला आप इसके समरात भी देखेंगे, फ़वाइद भी देखेंगे।